लुल्लू, स्कूल नहीं जाना क्या तुझे? अले बाल तो बाल ही थो लिए, मतलब स्कूल नहीं जाना पड़ेगा। जल्दी जा, नहा कर आ और स्कूल के कपड़े पहन। मम्मी पैदल जाऊंगा तब भी तो भीग जाऊंगा। आज चल मैं छोड़ देता हूँ तुझे स्कूल। पापा आप छोड़ने जाओगे स्कूटी से तब भी तो भीग जाऊंगा। भीग तो तब भी नहीं है, मतलब आज स्कूल कैंसल। मम्मी ये दोनों चीजें हैं तमन हरामी।